वेलकम बैक दोस्तों, स्वागत है आप सबको मेरे नमस्कार। आज की वीडियो में हम जानेंगे बेनीडाइल डीआर किड सिरप के यूज, डोज एंड साइड इफेक्ट के बारे में। तो चलिए बिना समय गवाए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। मैं हूं आपका फ्रेंड कल्पेश दियोरा और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल DRX कल्पेश दियोरा। बेनीडाइल डीआर किड सिरप आमतौर पर ड्राई कफ की खांसी, बिना बलगम की खांसी के ठीक करने के इस्तेमाल किया जाता है। नॉन प्रोडक्टिव कफ सिरप है। एलर्जी, पॉल्यूशन, डस्ट, थ्रोट इरिटेशन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन, वायरल इन्फेक्शन में आप यूज कर सकते हैं। इस दवा के मुख्य घटक डेक्स्ट्रोमिथोजन है। इस सिरप में मौजूद अल्फा 1 हाइड्रोजेनिक रिसेप्टर नाक और कान की सूजन को कम करते हैं, जिससे व्यक्ति की असुविधा से राहत मिलती है। बेनीडाइल डीआर किड सिरप का सामान्य डोज क्या है? दवा की खुराक मरीजों के स्वास्थ्य स्थिति और इलाज की प्रक्रिया पर निर्भर करती है। तो चिल्ड्रन में 5 से 10 ml खुराक का सेवन करना चाहिए। 4 से 6 ईयर्स चिल्ड्रन है तो आपको 5 ml देना है। और आपका बच्चा 6 से 12 साल का है तो आपको 10 ml का डोज देना है। बच्चों को 5 ml से अधिक डोज नहीं देनी चाहिए। खुराक को सही मात्रा में मापने के लिए आप बोतल के साथ ढक्कन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ ही अगर आप चाहें तो उसकी खुराक की जानकारी लेबल पर ही पढ़ सकते हैं। दवा का सेवन करने से पहले डॉक्टर से बात करें। इंडिया में पॉपुलर सिरप कौन सी है? एस्कोरिल डी प्लस सिरप डेनमार्क फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है। SQDX सिरप ब्लू क्रॉस लेबोरेटरी बनाती है। ऑरेक्स DX सिरप फाइजर कंपनी बनाती है। ऑडिस्टार DX सिरप मैनकाइंड फार्मा कंपनी बनाती है। आस्थाकाइंड DX सिरप मैनकाइंड फार्मा कंपनी बनाती है। टेरिकॉप सिरप सन फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है। EMR सिरप वेस्ट कोस्ट फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है। सोलविन DX सिरप रेसेबेरी शुगर फ्री इप्का लेबोरेटरी बनाती है। एस्कॉप डी सिरप मिक्स्ड फ्रूट शुगर फ्री अल्केम लेबोरेटरी बनाती है। कैडिकॉप डी सिरप एक कैडिला फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है। ये सब आपको नजदीकी मेडिकल स्टोर यानी फार्मेसी स्टोर पर मिल जाएगी। बेनीडाइल डीआर किड सिरप का इस्तेमाल कैसे करें? खुराक डॉक्टर द्वारा बताए तरीके से अनुसार ही ले। सिरप का सेवन करने से पहले बोतल पर लिखे गए निर्देशों अनुसार अच्छे से पढ़े। खुराक और उसके लेने के समय में खुद से कोई बदलाव ना करें। सिरप को बोतल के साथ और ढक्कन में मापने और फिर उसका ही सेवन करें। बेनीडाइल डीआर किड सिरप के साइड इफेक्ट क्या है? चक्कर आना, पेट में दर्द होना, मुंह सूखना, दस्त या कब्ज होना, अस्थमा, पेशाब करने में समस्या होना, नींद आना। ऐसी कोई साइड इफेक्ट दिखे आपको तो तुरंत अपने डॉक्टर से बात करें। सिरप का इस्तेमाल करने से पहले क्या जानना चाहिए? अगर आपको सिरप में मौजूद किसी भी सक्रिय पदार्थ से एलर्जी है, का सेवन न करें और अपने डॉक्टर को इस बारे में बताएं। किसी भी गंभीर रोग जैसे कि लीवर, किडनी की समस्या, पेट संबंधी विकार के बारे में अपने डॉक्टर के अवश्य बताएं। के अनुसार ही दवा का इस्तेमाल करें। नियमित रूप से दवा का सेवन करने पर भी लक्षण में वृद्धि होने पर डॉक्टर से बात करें। कौन सी दवाई सिरप के साथ रिएक्शन कर सकती है? पैरासीटामोल, टेलीगिलिन, डाइजोक्सिन, डाइजेपाम, एंटी डिप्रेशन दवाई सिरप के साथ रिएक्शन कर सकती है। जरूरी जानकारी ले डॉक्टर की सलाह लें। अब आप समझ गए होंगे कि बेनीड्राइल डीआर किड सिरप के यूज, डोज एंड साइड इफेक्ट के बारे में। तो अब जल्दी नई वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए आप खुश रहे और मस्त रहे और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।